हेलो फ्रेंड्स, टेक्निकल विकास यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं एक कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करूंगा और इस कीबोर्ड के सारे फीचर्स और इसकी प्राइस को बताऊंगा। वैसे मैं बता दूं दोस्तों, ये काफ़ी सस्ता कीबोर्ड है। इसे मैंने अपने लोकल मार्केट से ख़रीदा है। तो दोस्तों देख लीजिए, यहाँ पर ये लिपी कंपनी का कीबोर्ड है। लिपी टेक्स्ट टू फ्लाई स्टैंडर्ड USB कीबोर्ड। दोस्तों काफ़ी अच्छी पैकिंग है इसकी। इस तरफ भी आप देख लीजिए, स्टैंडर्ड USB कीबोर्ड फीचर्स दिए हैं दोस्तों। यहाँ पे स्पेसिफिकेशन, रिसीवर स्पेसिफिकेशन, कंपनी का नाम। अब आइए इसको करते हैं ओपन। देखिए यहाँ पे MRP भी दिया है। MRP इसका 640 रुपये दिया है, मगर दोस्तों ये MRP से नहीं मिलता है। MRP से काफ़ी ज़्यादा कम दाम में मिलता है। तो आइए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। काफ़ी अच्छी पैकिंग है दोस्तों इसकी। ये देखिए दोस्तों, लिपि कंपनी का लोगो है। काफ़ी अच्छा कीबोर्ड दिख रहा है। ये काफ़ी कंफर्टेबल भी लग रहा है। इसकी जो कीज हैं, इसके जो बटन्स हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से दब रहे हैं। कंफर्टेबल हैं, बिल्कुल ही सॉफ्ट हैं। इसका वायर देख लेते हैं कितना बड़ा है। इसका वायर भी काफ़ी बड़ा है, तकरीबन 1 से 1.5 मीटर का वायर इसका दिया है। इसका वेट काफ़ी लाइट वेट है, काफ़ी हल्का है। अपने प्राइस के हिसाब से ही इसका वेट भी है। पीछे आपको स्टैंड मिल जाते हैं। पीछे से भी इसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है। फ्रंट में भी आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा लुक है इस कीबोर्ड का। अब आइए बताते हैं आपको इसका प्राइस। इसको मैंने लोकल मार्केट से अपने ख़रीदा है और इसकी प्राइस है ओनली 250 से 300 रुपये। और मार्केट में थोड़ा सा ऊपर नीचे मिलता है। ये आपको लगभग 250 से 300 रुपये में मिल जाएगा लिपि का कीबोर्ड। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।